मोहल्ला नाईपुरा में वेल्डिंग की दुकान में कोमल लगाकर 50,000 का माल चोरी, पीड़ित ने दी थाने में तहरीर। प्राप्त जानकारी के अनुसार गजरोला थाना क्षेत्र के मोहल्ला नाईपुरा के रहने वाले अलीम का कहना है कि वह मंगलवार की रात अपनी दुकान बंद कर घर गया था। जैसे ही सुबह वापस लौटकर आया तो उसे पता चला कि उसकी दुकान में कोमल लगाकर उसके अंदर रखा 50,000 का सामान चोरी हो गया, जिसके बाद उसके होश उड़ गए। सूचना मिलते ही 112 पुलिस मौके पर पहुंची और अलीम ने थाने में तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की, तो वहीं पुलिस जांच पड़ताल में जुटी। गजरोला थाना प्रभारी विनय कुमार ने बताया है कि तहरीर के आधार पर जांच पड़ताल कर उचित कार्रवाई की जाएगी। चोरी की घटना से क्षेत्र में अफरा तफरी मच गई।